गुड इवनिंग फ्रेंड्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल। मैं राजेंद्र मंडलोई आपका हमारे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से क्लास 10th की टेक्स्ट बुक को कवर किया जा रहा है। तो अभी तक हमने लेसन नंबर 4 कंप्लीट कर लिए हैं और लेसन नंबर 5 का भी एक वीडियो मैंने प्रोवाइड कर दिया था। अब बचा हुआ जो पार्ट है वो आज के वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आप हमारे इन वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही इसको शेयर करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक हमने जो लेसन नंबर 5 है द स्नीज, इसको हमने पढ़ा था कि जो सेरिकॉफ है, इवान सेरिकॉफ है, वह एक ओपेरा में बैठा रहता है और वहाँ पर ओपेरा देखता है। इतने में उसे छींक आती है तो एक गंजे व्यक्ति पर वो छींक देता है, स्नीज कर लेता है। उसके बाद में बार बार उससे वो क्वेश्चन करता है, माफ़ी मांगता है। ठीक है, तो वो व्यक्ति उससे परेशान हो जाता है और उससे कहता है कि इनफ इज़ इनफ एंड यू आर स्टे एट दैट स्टिल, ऐसा कुछ कहकर उससे चला जाता है। फिर वो व्यक्ति सेरिकॉफ अपने घर जाता है। उसकी वाइफ उससे कहती है कि तुम्हें सोसाइटी में रहने या रहना कैसे रहना चाहिए ये तुम्हें सीखना चाहिए। और वो कहता है कि वो जो चीफ़ हैं वो मेरे नहीं हैं, वो तो नेशनल हाईवेज़ के हैं, ऐसा कहता है। तो उसकी वाइफ कहती है कि फिर भी तुम्हें एक बार उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। यहाँ तक हमने इसको पढ़ा था। ठीक है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये यहाँ उसकी वाइफ कहती है स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, फिर भी तुम्हें वहाँ जाकर उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। सी सैड ही माइट थिंक यू डोंट हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, तुम्हें ज़रूर यह है पता होना चाहिए कि किसी सोसाइटी में, समाज में कैसे रहना है। दैट्स जस्ट इट सेड सेरिकॉफ, सेरिकॉफ ने कहा आई हैव अपोलोजाइज, मैंने उनसे माफ़ी मांग ली थी, बट एक्टेड सो क्यूरियसली, परंतु उनने जो व्यवहार किया, एक्ट किया, वो क्यूरियसली किया। ही डिडेंट से एनीथिंग सेंसिबली, उन्होंने सेंसिबली कुछ नहीं कहा। बट देन देयर वाज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, परंतु हमारे पास ज़्यादा बातचीत करने का वहाँ पर समय नहीं था। ऐसी बातें उन्होंने की। द फॉलोइंग डे सेरिकॉफ सेव्ड, सेव्ड का अर्थ होता है शेविंग करना। शेविंग करना मतलब दाढ़ी बनाना। अगले दिन सुबह सेरिकॉफ अपनी दाढ़ी बनाता है, वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म, नए कपड़े पहनता है, एंड वेंट टू ब्रिजलॉफ ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग्स टू हिम, और मिस्टर ब्रिजलॉफ के ऑफिस जाता है नए कपड़े पहनकर, दाढ़ी वाढ़ी बनाकर, चकाचक होके। ब्रिजलॉफ कौन है? ब्रिजलॉफ वही व्यक्ति है जिस पर उसने स्नीजिंग की थी, है ना। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम, जनरल के रिसेप्शन रूम में जाता है। रिसेप्शन रूम का अर्थ होता है स्वागत कक्ष। ठीक है। देयर वाज ए लार्ज क्राउड ऑफ पेटिशनर्स, वहाँ पर बहुत सारे पेटिशनर की भीड़ थी। पेटिशनर क्या होते हैं कि जैसे याचिका दर्ज कराने वाले। सिटिंग एट ए लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वाज द जनरल, जनरल के रूम में बीच में एक कुर्सी लगी हुई थी। उस टेबल पर वह बैठा हुआ था। हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, जो कि उनका रिसेप्शन पहले ही कर चुका था। आफ्टर ही हैड इंटरोगेट सेवरल ऑफ पेटिशनर्स, जैसे ही उसने बहुत सारे पेटिशनरों का इंटरोगेट किया। इंटरोगेट मतलब प्रश्न पूछना। द जनरल रेज्ड हिज आइज टू सेरिकॉफ, इंटरोगेट का अर्थ होता है जांच पड़ताल करना, है ना, पूछताछ करना। फिर देखते हैं, द जनरल रेज्ड हिज आइज टू सेरिकॉफ, इतने में जनरल जो है वो सेरिकॉफ की ओर देखता है। यस्टरडे एट द ओपेरा हाउस इफ़ यू रिमेंबर योर एक्सलेंसी, फिर वह वही बात दोहराता है जो बार बार पहले वो दोहरा चुका है। कल ओपेरा हाउस में तुम्हें यदि याद हो, तुम्हारी महानता है। द लिटिल ऑफिशियल बिगेन, फिर से वह लिटिल ऑफिशियल, छोटा अधिकारी कौन था? सेरिकॉफ था। तो वह शुरू करता है ऐसा कहना, आई स्नीज्ड एक्सीडेंटली स्पेटर्ड ऑन यू, है ना, दुर्घटनावश मैंने तुम्हारे ऊपर छींक दिया था। एक्सक्यूज़ मी, ऐसा कहता है। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, तुम फिर से उसी बारे में बात कर रहे हो। व्हाट नॉनसेंस इज दिस, यह क्या बकवास है? नॉनसेंस का अर्थ होता है बकवास। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? सेरिकॉफ टर्न पेल, पेल का अर्थ होता है पीला पड़ जाना, चेहरे का रंग उड़ जाना। इतने में सेरिकॉफ जो है वह पीला पड़ जाता है, उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, ही सेड हिमसेल्फ, सेरिकॉफ अपने आप से कहता है कि वह मुझसे कभी नहीं बोलेंगे। दैट मीन्स ही इज एंग्री, इसका अर्थ यह है कि वो मुझसे गुस्से में है। आई मस्ट एक्सप्लेन द होल थिंग टू हिम, मुझे एक बार और उनसे
सारी चीज़ें उनको समझाना चाहिए कि मैं जो तुम्हारे ऊपर छींका था, स्नीजिंग किया था, वह मैं जानबूझकर नहीं किया। मतलब इसके दिमाग में एक घर बैठ गया है, एक बात बैठ गई है कि भले ही उन्होंने इसे माफ़ कर दिया है, लेकिन फिर भी वो उसी बात पर अटका हुआ है। लाइक ए क्रेजी मैन, पागल व्यक्ति की तरह। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, जब जनरल ने अपना कार्य जो है इंटरव्यू का लेने का कार्य पूरा किया और उसके पेटिशनर लगभग ख़त्म ही हो गए थे, एक ही बचा हुआ था, उसको भी काम ख़त्म करके वह जाने वाला था। लिविंग मतलब छोड़कर जाना या जाना। सेरिकॉफ स्टेप्ड अप टू हिम एंड मम्मर्ड, सेरिकॉफ फिर उसके पास जाता है। स्टेप्ड अप का अर्थ होता है कदम बढ़ाना आगे की ओर। मम्मर्ड मतलब बड़बड़ाना। योर एक्सलेंसी फिर कहता है कि तुम्हारी महानता है सर। इफ़ आई डेयर टू ट्रबल यू, यदि मैं तुम्हें मुसीबत में डालने की कोशिश करता, हिम्मत करता, इट इज़ ओनली आई कैन एश्योर यू फ्रॉम द फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस, और उसी कारण से ही मुझे पश्चाताप हो रहा है। रिपेंटेंस का अर्थ होता है पश्चाताप करना। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पस, मैंने किसी उद्देश्य से छींक नहीं ली थी या उद्देश्य से स्नीज नहीं किया था। योर एक्सलेंसी मस्ट नो दैट, और तुम्हारी महानता इस बात को जानती है। द जनरल मेड ए फियरफुल फेस, जनरल अब पूरे तरीके से गुस्से में आ जाता है। एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, और उसके हाथों को निराशा में ऐसे पटकता है। किसके हाथों को? स्वयं जनरल, क्योंकि वो अब इससे परेशान हो चुका है। यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर, फिर वो दरवाजे के पीछे छुप जाता है। कौन? सेरिकॉफ, और फिर कहता है कि सर आप मजाक कर रहे हैं। ही सेज आई एम जोकिंग, थॉट सेरिकॉफ, उन्होंने कहा कि मैं मजाक कर रहा हूँ। बट देयर इज़ नो जोक अबाउट दिस एट ऑल, परंतु यह कोई मजाक नहीं है। ही इज ए जनरल, वह एक जनरल हैं। एंड ही कैंट अंडरस्टैंड व्हाट ए कॉमन मैन लाइक मी इज़ गोइंग थ्रू, वह एक बड़े व्यक्ति हैं, वह इस बात को नहीं समझेंगे कि एक सामान्य व्यक्ति इस चीज़ से कैसे गुजर रहा है। ऐसा वो अपने आप से बात करता है। आई एम नॉट गोइंग टू बैग, अब मैं उनसे माफ़ी नहीं मांगूंगा। दैट मीन्स पार्डन अगेन, उस व्यक्ति से माफ़ी नहीं मांगूंगा। आई विल राइट हिम ए लेटर, मैं उनको पत्र लिखूंगा। बट आई विल नॉट कम हियर अगेन, उनको मैं पत्र लिखकर माफ़ी मांगूंगा और अब उनसे माफ़ी यहाँ नहीं आऊँगा माफ़ी मांगने के लिए, ऐसा सेरिकॉफ कहता है। सेरिकॉफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट, सेरिकॉफ इस घटना के बारे में बार बार सोच रहा था और सोचने से अपने आप को रोक भी नहीं पा रहा था। एज ही वॉकड होमवर्ड, जैसे ही वो घर की ओर निकला, होमवर्ड मतलब घर तरफ। ही डिड नॉट राइट दैट लेटर टू जनरल, उसने जनरल को लेटर नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट, वह सोचता रहा और सोचता रहा। बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, परंतु लिखने के बारे में उसने कुछ नहीं सोचा। ही डिसाइडेड टू गो बैक टू द जनरल द फॉलोइंग डे, फिर से उसने जनरल के घर जाने का सोचा अगले दिन। एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन, और फिर से सारी चीज़ें उनके सामने बोलने लगा, बातें करने लगा। आई केम यस्टरडे एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी, फिर वो जनरल के यहाँ जाता है और उससे कहता है मैं कल यहाँ पर आया था और मैंने तुम्हारी महानता को चोट पहुँचाई। ही मम्मल्ड एज ही फेस्ड द जनरल, जनरल के सामने फिर वह बड़बड़ाने लगा। बट नॉट विद द आइडिया ऑफ जोकिंग, परंतु वह मजाक के मूड में नहीं था। एज योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, जैसे कि आपकी महानता है। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस, मैं आपसे क्षमा चाहूँगा। बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड, क्योंकि जब मैंने स्नीज्ड की थी, मैंने आप पर छींक ली थी या मैं छींका था। आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, मेरा उद्देश्य मजाक करने का नहीं था। हाउ कुड आई डेयर डू सच ए थिंग, मैं इस प्रकार का कार्य कैसे कर सकता हूँ। टू जोक विद वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन, इस प्रकार का कृत्य, इस प्रकार का मजाक जो किसी व्यक्ति की का सम्मान नहीं करता हो। गेट आउट रोड द जनरल, रोड का अर्थ होता है दहाड़ना। क्या अर्थ होता है? दहाड़ना। शेर या लॉयन जब दहाड़ता है तो उसको रोड कहते हैं। इस प्रकार से जनरल जोर से चिल्लाता है और कहता है गेट आउट, सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोविंग रेड इन द फेस, गुस्से में कहता है और उसका चेहरा लाल पड़ जाता है। व्हाट, क्या? विस्पर्ड सेरिकॉफ, सेरिकॉफ ऐसे विस्पर्ड करता है, धीरे से कुछ कहता है। ही वॉज हॉरिफाइड, अब वह पूरे तरीके से डर जाता है। टू सी द जनरल सो एंग्री, जनरल को ऐसे गुस्से में देखकर सेरिकॉफ डर जाता है। समथिंग सीम्ड टू बी ब्रेक इनसाइड सेरिकॉफ, ऐसा होता है, ऐसा लगता है जैसे सेरिकॉफ के अंदर कुछ टूट गया हो।
जैसे उसका हृदय टूट गया हो, अपन बोलते हैं ना दिल टूटने वाली बात। ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर, वो लड़खड़ाते हुए डोर की ओर आता है। एंड आउट इनटू द स्ट्रीट, गली में जाता है, स्ट्रीट मतलब गली। ही कुड नॉट सी, वह कुछ देख नहीं पा रहा है। और हियर ए थिंग, उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। एंड ही क्रॉल्ड अलोंग द पेवमेंट तक वह क्रॉलिंग करते हुए जाता है, मतलब रेंगते हुए जाता है। रेंगते हुए मतलब कोहनियों और घुटनों के बल। पेवमेंट का अर्थ होता है फुटपाथ तक वह रेंगते हुए जाता है। ही वॉकड होम मैकेनिकली, वह कैसे तैसे घर पैदल चला जाता है। एंड व्हेन ही रीच्ड देयर, जैसे ही वह घर पहुंचता है, ही ले डाउन ऑन सोफ़ा, सोफ़े पर लेट जाता है। LAY, ले का अर्थ होता है लेट जाना या पड़ा हुआ होना। विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, टेकिंग ऑफ का अर्थ होता है निकालना, उसकी यूनिफॉर्म निकाले बिना। एंड डाइड, और मर जाता है। ठीक है, तो ये एक ऐसे व्यक्ति की स्टोरी थी जो छोटी छोटी बातों पर बहुत गहन चिंतित रहता था, है ना। तो ये इंटरेस्टिंग स्टोरी आपने पढ़ी, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। साथ ही एक जानकारी मैं आपको ज़रूर दूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर आप प्लेलिस्ट में क्लास 10th की वर्कबुक को भी देख सकते हैं और वहाँ पर वर्कबुक को भी कवर कर सकते हैं। साथ ही ग्रामेटिकल पोर्शन की भी प्लेलिस्ट हमने पहले ही अपलोड कर दिए हैं। कक्षा 9वीं से लगाकर 12वीं तक की जो ग्रामर होती है उस ग्रामर को हमने कवर किया है, तो उसके भी 25 से 30 वीडियोज़ आपको मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप उन वीडियोज़ को देखेंगे और अपनी तैयारी अच्छे से करेंगे। अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ।